अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये अब देखो चेक करो, ये इलाका KPK का है। और यहाँ पर भी ये लोग देखो सफाई कर रहे हैं सुबह सुबह। और आप ये नहीं देखो कि आप पंजाब में सफाई होती है, यहाँ पर भी होती है। इस इलाके में मैं रहता हूँ, मैं खुद सरेकी हूँ और यहाँ पर मेरी जॉब है। ये भी सुबह 8 का टाइम हो रहा है, ये सफाई कर रहे हैं। ये चेक करो, यहाँ पर एक हफ़्ता हो गया है, बारिशें हैं यहाँ पर। और मौसम यहाँ पर अभी ठंडा हो गया है यहाँ पर। ये अब देखो, अभी थोड़ा मौसम साफ भी हो गया, लेकिन यहाँ पर बारिश हो जाती है। मैं आपको आगे जाकर दिखाता हूँ, जो पहाड़ के ऊपर ना अभी भी बादल हैं। बस मैं भी पहुँचने वाला हूँ, 5 मिनट लग जाएंगे आगे रास्ते में। मैं आपको पहाड़ दिखाता हूँ, उसके ऊपर अभी भी इस टाइम बादल हैं और ये साफ़ नज़र आ रहे हैं आज तो। ये देख रहे हो आप, ये सारा पानी बारिश का, लेकिन यहाँ पर पानी नहीं ठहरता। और ये आप देखो, और ये पौधा अंगूरों का है। ये आप चेक करो, ये अंगूर हैं सारे। ये अब देखो, चेक करो, ये इस पहाड़ के ऊपर ना ये धुआं और ये बादल नज़र आ रहे हैं, देख रहे हो ना आप। मैं ऊपर चढ़ गया ना आपको, लेकिन ऊपर अभी ताला लगा हुआ है। आपको यहाँ से दिखाता हूँ। ये अब चेक करो। मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।